मेरे पास एक मेरे भाई का एक कमेंट आया कि Realme का जो X2 है उसमें उनके जो फ़ोन पे वॉल्यूम अप डाउन जो हो मतलब होता है तो सही है, लेकिन वॉल्यूम बहुत धीमी आ रहा है। ऐसा मतलब वॉल्यूम अप करते जाओ तब भी धीमे आ रहा है, पहले जैसा नहीं मिल रहा है। गाइस उसका बहुत सारे रीज़न हो सकता है, तो ये स्टेप एक स्टेप वाइज फॉलो कर लो। तो जैसे कि मेरा भी हुआ था तो मैंने वैसे सॉल्व किया है, तो आप भी करो तो आपका भी सॉल्व हो जाएगा। लेकिन ये स्टेप्स फॉलो करो तो अच्छे से वीडियो पूरा एंड तक देखो। तो हेलो गाइज, स्वागत करता हूँ आप सब लोगों को सपनीलेक्स के आज की इस न्यू एपिसोड में। गाइज मैं जो 3 स्टेप्स बताने वाला हूँ, तो वो 3 स्टेप्स एकदम से इजी है, आप कोई भी फॉलो कर सकते हो। एकदम से इजी, कोई इतना कोई कॉम्प्लेक्स प्रोसेस नहीं है। जस्ट इसको फॉलो करो तो आपका जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। पहले गाइज आप लोगों को एक चीज़ फॉलो करना है, वो है कि आपके फ़ोन पे सिस्टम सॉफ्टवेयर जो होता है, सिस्टम सॉफ्टवेयर उसमें अपडेट आया है या नहीं वो चेक करना है, क्योंकि वो अपडेट बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है एक फ़ोन के हैंग होने से और कोई भी बग्स सॉल्व होने का और कोई भी प्रॉब्लम इश्यूज आ रहा है फ़ोन पे, वो अपडेट से कंपनी इसको सॉल्व करते हैं। और हम क्या करते हैं, कभी कभी अपडेट करते हैं, कभी कभी अपडेट नहीं करते। तो उसको अपडेटेड है या नहीं वो एक बार चेक कर लो जाके। तो वो कैसे चेक करना है वो आपको मैं दिखा रहा हूँ कि ऐसे आपका अपना जो सिस्टम सेटिंग्स है वो मतलब फ़ोन के जो सेटिंग्स है उसमें जाके सिंपल सा जो स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाओ तो अबाउट के ऊपर आ जाएगा कि सिस्टम सॉफ्टवेयर, ठीक। उसमें जाओ, उसमें जाने के बाद आपको कोई मतलब अपडेट आया होगा तो पूछेंगे कि डाउनलोड अभी करना है बाद में करना है, ऐसे पूछेंगे। तो वो डाउनलोड कर लो, करके इंस्टॉल करो और उसको रिस्टार्ट कर दो, तो वो एकदम फुल्ली अपडेटेड हो जाएगा फ़ोन। नेक्स्ट जो मेथड है वो है कि उससे भी सॉल्व नहीं हो रहा है तो आपको सिंपली जाके डेवलपर मोड जो सारे फ़ोन्स पे होते हैं वो उसमें जाना है, ठीक है। तो Realme में एक ऐसा है कि डेवलपर मोड में हम ऐसे नहीं जा सकते, तो एक प्रोसीजर फॉलो करना पड़ता है। वो क्या करना है कि आपके जो फ़ोन के सेटिंग्स है उसमें जाके जो आपके अबाउट है फ़ोन के उसमें जाना है, ठीक है। तो अबाउट में जाके एक वर्जन करके एक ऑप्शन आएगा राइट साइड के टॉप पे, वहाँ पे वर्जन पे क्लिक करो और उसका जो बिल्ड नंबर है उसमें 3 से 4 बार टैप करो तो ऑटोमेटिकली वो डेवलपर मोड एनेबल हो जाएगा, ठीक है। तो बाद में जाके जो आपका सिस्टम है उसमें एडिशनल सेटिंग्स में जाना है आपको। तो सिस्टम सेटिंग्स के एडिशनल सेटिंग्स में जाने के बाद आपको उसमें डेवलपर मोड सर्च करना है ऊपर, ठीक है। सर्च करो या तो ढूंढ के निकाल लो डेवलपर मोड, तो डेवलपर मोड वहाँ पे मिल जाएगा। तो उसी डेवलपर मोड में जाके आपको स्क्रॉल डाउन करके देखना है कि ये ऑप्शन कहाँ पे कि एनेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम, उसको ऑन कर दो। वो ऑफ है तो ऑन कर दो। आई थिंक उससे एकदम से सॉल्व हो जाएगा। तब भी नहीं हुआ तो उसका और एक प्रोसीजर मैं बता रहा हूँ, वो एनेबल करके देखो और एक बार वो एनेबल करके एक बार फ़ोन को रिस्टार्ट करो, तो आई थिंक सॉल्व हो जाएगा प्रॉब्लम। लास्ट एंड फाइनल जो सॉल्यूशन है गाइस, वो आप ये कर सकते हो कि ये सारे स्टेप्स फॉलो करने के बाद भी आपका ये जो प्रॉब्लम है ये सॉल्व नहीं हो रहा है, तो आप एक काम कर सकते हो। सिंपल से Realme के जो मतलब कस्टमर केयर है, जहाँ पे उनके कस्टमर केयर तो सर्विस सेंटर है, वहाँ पे जाके एक बार उसको चेक करा सकते हो। उसमें कोई डस्ट या तो कुछ भी मतलब सॉफ्टवेयर में कुछ भी दिक्कत हो गया तो वो चेक कर देंगे। आप खुद से ऐसे कुछ मत करने जाओ कि आपका डेटा भी लॉस हो जाए और कुछ भी लफड़ा हो जाए इसके साथ। और एक चीज़ कर सकते हो, आपका जो कस्टमर केयर है उनके साथ कांटेक्ट कर सकते हो। वो आप Realme के जो पहला वीडियो उसमें बताया कैसे कस्टमर केयर में आपको बात करना है,
मतलब कॉल से तो बात नहीं कर सकते, से मैसेज करके उनके साथ बात कर सकते हो। ऐसे ऐसे इश्यूज़ आ रहे हैं, उनके साथ बात कर लो। तो वो आई थिंक मॉडल नंबर वगैरह कुछ पूछेंगे, तो वो देके सॉल्व हो सकते हैं। जैसे मैंने और 2-3 प्रॉब्लम हुआ था, वो मैंने सॉल्व किया है। तो आप भी वैसा करो, और ज़्यादा कुछ भी दिक्कत आए तो मेरे को कमेंट सेक्शन में बताओ। मैं और भी उसके ऊपर डिटेल में कुछ सॉल्यूशन मिले तो मैं उसके ऊपर कोशिश करूँगा वीडियो बनाने के लिए और आपके कमेंट का रिप्लाई करने के लिए। तो और भी ऐसे बहुत सारे कोई भी प्रॉब्लम हो तो मेरे को कमेंट सेक्शन में बताओ। कोई भी किसी का कुछ भी मतलब टैग के रिलेटेड या तो कोई भी आइडियाज़ ऐसे कुछ भी चाहिए तो कमेंट सेक्शन में बताओ। तो मैं उसके ऊपर रिप्लाई भी करूँगा, और मतलब हो सके तो मैं उसके ऊपर एज सुन एज पॉसिबल वीडियो बनाने का भी कोशिश करूँगा। तो गाइज़, वीडियो में आपको मज़ा आया और वीडियो से कुछ आप सीख पाए हो या तो कुछ आपका प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर करना, क्योंकि आपकी ये वीडियो किसी के पास शेयर होगा तो उसका भी प्रॉब्लम सॉल्व हो सकता है। तो मिलते हैं, बाय एंड टेक केयर।